वैसे तो दुनिया में मिमिक्री करना एक आर्ट माना गया है जो इंसान कर भी लेता है, लेकिन आपको पता है ऑस्ट्रेलिया में पाया जाने वाला लायर बर्ड एक ऐसा पक्षी है जो संसार के लगभग सभी जीवों की आवाज़ की नकल कर सकता है। लायर बर्ड यह संसार के सबसे खूबसूरत पक्षियों में से एक है। यह पक्षी ऑस्ट्रेलिया के न्यू साउथ वेल्स में पाया जाता है। लायर बर्ड में ऐसी खूबी है कि वह दूसरे पक्षियों की आवाज़ जैसे गाड़ियों के हॉर्न्स की आवाज़, कुत्ते की भौंकने की और सीटी की आवाज़ को भी नकल कर लेता है।